जंगल के दिल में चंपा और उसकी मां पत्तियों से होकर गुजरती धूप के रूप में हंसी और खुशी साझा करते हैं। उसकी मां प्यार से चंपा को एक पका हुआ फल खिलाती है। हर साझा पल के साथ उनका बंधन गहरा होता जाता है। शिकारियों के आने से जंगल की शांति भंग हो जाती है। उनकी उपस्थिति एक अशुभ छाया है। शिकारियों द्वारा चंपा की मां को पकड़ने पर अराजकता फैल जाती है। भय से प्रकृति की शांत सिम्फनी मौन हो जाती है। चंपा दहशत में आ जाती है क्योंकि वह सहज रूप से शरण की तलाश करती है। उसका छोटा सा शरीर एक विशाल पेड़ के पीछे कांप रहा है। शिकारी गायब हो जाते हैं। चंपा को पूरी तरह से अकेला छोड़ देते हैं। उसकी भेद्यता अब शांत जंगल में गूंजती है। घने जंगल में खोई हुई चंपा की उम्मीद कम होती जाती है क्योंकि वह अपनी मां को पुकारती है। उसकी आवाज जंगल में खो जाती है। निराशा से प्रेरित होकर चंपा घने झाड़ झंखाड़ से गुजरती है। थकान उसके चेहरे पर अंकित हो जाती है। भूख से प्रेरित होकर चंपा एक ऊंचे पेड़ पर चढ़ती है। उसका छोटा सा शरीर आकाश के खिलाफ सिलहूट होता है। भोजन की तलाश में उसकी खोज निष्फल साबित होती है और भारी मन से चंपा नीचे उतरती है। निराशा उसके चेहरे पर अंकित होती है। निराशा से अभिभूत चंपा पेड़ के आधार पर गिर जाती है। उसके आंसू उसके डर और अकेलेपन का प्रमाण है। अकेली और असुरक्षित चंपा सिसकती है। उसकी चीखें शांत जंगल में गूंजती हैं, जो नुकसान की एक मार्मिक सिम्फनी है। एक वन में बूढ़ी औरत चंपा के पास जाती है, जो दुख से अभिभूत है। उसके आंसू दिन की कठोर रोशनी को दर्शाते हैं। बुढ़िया एक हाथ बढ़ाती है, एक नई शुरुआत का कोमल निमंत्रण। बूढ़ी औरत के घर में चंपा खाती है, अपनी मां की यादों के बीच खुशी की एक झलक। बूढ़ी औरत चंपा को गले लगाती है, एक कोमल आश्वासन देती है, अब मैं तुम्हारी मां हूं।